कुछ लोग खाने को गर्म करने के लिए माइक्रोवेव से डरते हैं। ये सुना होता है कि माइक्रोवेव आपके खाने के हेल्थी एलिमेंट्स और न्यूट्रिएंट को खत्म कर देता है। माइक्रोवेव से निकलने वाला रेडिएशन किसी भी तरह के आइटम को डिस्ट्रॉय कर ही नहीं सकता, उसे ब्रेक कर ही नहीं सकता जिससे न्यूट्रिएंट्स बनते हैं। तो आपका माइक्रोवेव सेफ है। खाने को कभी भी ठंडा नहीं खाना चाहिए, हमेशा गर्म करके खाना चाहिए। ये मिथ नहीं है बल्कि सच्चाई है। यह फैक्ट्स आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें।